सो गाइस आप लोग इधर में देखो, हाँ इधर में आंटी वो रेमन को उधर में मसाला डाल रहे हैं। सो आज हम लोग रेमन भी खा रहे हैं और आप लोग इधर में देखा होगा क्या बोल रहे हैं, सलाद भी है और इधर में चिप्स भी है और इधर में एक अंडा भी है और कोक भी है। देखो आप सब लोग। ओ मेरे रांझे बता दे मेरी गड़बड़ी, कर ले मुखबरी ना कर जोरा जोरी, ऐसी प्रीत मेरी है निगोड़ी चुलबुली, करे जो झक जोरी क्यों ना। हे फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो यस, आज आप लोग देख सकते हैं इधर में कैमरा में आज मैं फैमिली के साथ आज मैं रामेन चैलेंज करने जा रहा हूँ गाइस। सो आज आप लोग देखिए, आप लोग मेरे वीडियो में बनी रहे होंगे गाइस फर्स्ट क्लास। और हाँ आप लोग इधर देख सकते हैं, इधर में रामेन है, देखिए इधर में 3x, हाँ 3x रामेन इधर में, और इधर में हम लोग एक भी है। सो इधर में हम लोग कोक भी है, आप लोग देख सकते हैं इधर में। मैंने तो आप लोग को पहले आगे में दिखाया था और एक बार भी चाहिए। इधर में चिप्स भी है, सलाद भी है, उधर में कोक भी होगी गाइस। सो ऑलमोस्ट वी आर डन हो गई गाइस, अभी हम लोग का सब कंप्लीट हो गया। अभी हम लोग चैलेंज करने जा रहे हैं आज मेरे फैमिली के साथ। सो इट्स रियली होता है ना, एक फर्स्ट टाइम है, मेरा भी फर्स्ट टाइम है कि रामेन में फर्स्ट टाइम टेस्ट कर रहे हैं ना। सो लेट्स वीडियो स्टार्ट करने के आगे मैं मेरे फैमिली को मैं कुछ पूछूंगा, मे भी वो लोग भी कुछ बोलेगा आज का वीडियो है ना। सो ओके अंकल बोले, आपको कुछ बोलना है वीडियो में। पहले तो सबका नमस्कार। तो आज यहाँ पर रामेन का चैलेंज हो रहा है मेरा किरण के साथ में, मेरा फैमिली के साथ में। तो मैंने भी कभी नहीं लिया है, आज फर्स्ट टाइम है मेरा। अब देखेगा क्या है, अभी कंपटीशन मालूम चलेगा थोड़ा। अभी आप लोग भी देखते रहिए। और आज से अभी कुछ बोले मैं तो क्या बोलूं, ये तो मेरा सेकंड टाइम है, बट आज तो मैं ही जीतूंगी क्योंकि मैंने पहले भी ट्राई किया हुआ है। और विनर को क्या है 500। विनर को 500 विनर प्राइस है। ओके गाइस, तो हम लोग का चार जन में हम लोग फैमिली में जो भी विनर होगा और उसको 500 प्राइस मिलेगा। दादी माँ भी कुछ बोलिए वीडियो में। क्या बोलेगा, हम तो फर्स्ट टाइम है। सबका फर्स्ट ऑलमोस्ट फर्स्ट टाइम है हम लोग का, सिर्फ आंटी छोड़ के आंटी का सेकंड टाइम है, हम तीन जन का फर्स्ट टाइम है। सो ओके गाइस, चलो स्टार्ट करेगा। क्यों लेट करेगा आप लोगों को देखने में वो है। ओके 3 2 1 स्टार्ट। ओ भाई क्या जाल है। मम्मी रात को 10 बजे ये तो न्यूज़ जरूर है। ना कभी ना होगा मैं आता हूँ थोड़ी ऐसे नहीं लगे। बोलूं भाई
दादा खाएको बाफ्रे Tapi bagian gelas kan? Pas. उनीहरू चाहिँ यो धेरै च्यालेन्ज सेकेन्ड थर्ड खाएको बाँकी छ उसको पनि बाँकी छ त हो यो त थिएन नि त कसले पनि खाएन यो यो काउन्ट हुन्छ नखानु कस्तो पेलो हुन्छ त्यो यो खानु मासु खत्म हो गाइस सब लोग ने खत्म कर लिया और दादी माँ ने खाने नहीं सीखा के बहुत झाल था ना इसलिए दादी माँ का अंडा खादेगा और आंटी फर्स्ट हुआ और मैं सेकंड हुआ और इधर में अंकल थर्ड हो गया और दादी माँ लास्ट हो गया अच्छा वही गाइस फर्स्ट टाइम था लेकिन होता नहीं जबरदस्त था एक्सपिरियंस बहुत अच्छा हो गया पिरो है खतरा है भित्रबाट कस्तो जलेर आउँदैन मेरो घाँटीदेखि नै अभी रामेन तो खत्म हो गया और पेप्सी भी खत्म हो गया अभी हम लोग इधर में चिप्स और सलाद खा रहे हैं थोड़ा मेरे तो ओठ को खुले रहा है मेरो नि त कैसी लगा आपको रामेन बोलो ना कुछ अच्छा नहीं है फीडबैक दो उतना अच्छा नहीं है रामेन क्यों अच्छा नहीं लगा आपको बहुत झाल भी है उतना इसलिए तो है रामेन नाम फेमस है ये बात तो सही है सो यस गाइस आप लोग ने देखा होगा ना तो मैंने आप लोगों का वीडियो स्टार्ट होने का आगे बोला था ना तो विनर प्राइस 500 देगा बोल के मैंने सो वो है गाइस आप लोगों ने देखा होगा कैमरा में कौन विनर हुआ बोल के सीधा ने मेरा आंटी विनर हो गया सो क्या करेगा देना ही पड़ेगा विनर प्राइस था ना कितना बोला था मैंने 100 बोला था ना 500 बोला था 500 वो सॉरी मैंने 500 बोला था यस गाइस तो आप लोग इधर देखोगे विनर प्राइस मिल रहा है आंटी का यस थैंक यू डांस का 500 ये डांस का नोट है लेकिन आपने जो होता है ना 2-3 सेकंड का आगे से आपने जीता मे भी होने वाला था विनर तो कोई लेकिन तो हमारी जीत लिया। मेरे पीछे हल्का काका भयो लेकिन धर लेवल टाइम में थे काकाले कम्पिटिसन जितेको थियो नि मेरो त्यो खानामा त अनि मुखमा थियो नि काको अन्डा त मुखमा निली सय। काका मेरो सेम भएको थियो दुईजना अन्डा हामी सँगै मुखमा राखेको थियो नि त आफूले पनि छुट्टै खाएको मैले त्यसको किनले हाल्नु अहिले मेरो गफै हाल्नु यिनीहरूले हातमा पक्रेर खायो नि त हातमा पक्रेर खायो भने त म अगाडि सकाइन्छु म त मुनिको रुल होला भनेर हो त ओके तो ठीक है गाइस तो इधर में आप लोगों ने देखा होगा विनर भी आंटी हो गया बहुत मजा आ गया रामेन खा के तो ये भाई आपका भी था मदद मजा आया लेकिन सजा भी हुआ ओठ बोल रहा है सजा भी पाया ओ रामेन खाके सब और पड़ रहा है। बार में सब झाल लग रहा है मेरा तो अंदर से होता है ना इधर बहुत दुख है अभी बहुत दुखे बहुत दुख है अभी थोड़ा देर में खाली अच्छा होगा अब तो बहुत अंदर अंदर जल रहे सब हाँ चलो तो ठीक है गाइस तो आज का वीडियो इतना ही है आप लोग आई होप है ना आप लोग ने आज का वीडियो एंजॉय किया होगा सो आज फैमिली का टाइम था है ना फैमिली के साथ आपने मैंने चैलेंज किया था सो आप लोग अच्छा लगा होगा आज का वीडियो बाय लाइक सब्सक्राइब सब लोग लाइक करे सब्सक्राइब करे कमेंट करे अगर आप लोग को मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट भी किनका कर भिडियो देना को बहुत सारा प्यार दीजिए प्यार हमारे दीजिए। बेटा को बहुत सारा प्यार दीजिए ओके गाइस अगर आप लोग मेरा चैनल में न्यू है तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर देना ओके गाइस आप लोग मेरे चैनल में अभी सब्सक्राइब कर देगा तो अगर आप लोग मेरा चैनल में बेल बटन प्रेस करेगा तो आप लोग मेरा जो होता है ना लेटेस्ट वीडियो देख सकते हैं ना जो मेरा आने वाला वीडियो आप लोग देख सकते हैं तो सो हो गाइस तो आप लोग सब्सक्राइब करिए और बटन बेल बटन दबाए ओके गाइस इतना प्यार करिए बाय बाय सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग गाइस बाय बाय सूरज की किरणें आने दे मेरे नींद